एक छोटा सा बल्ली का बच्चा म्याऊं एक खूबसूरत बाग में रहता था। वो हर रोज नई मेहमात पर निकलता। एक दिन उसने एक चिड़िया का घोंसला देखा। उसने सोचा कि आज चिड़िया दोस्त बनाऊंगा। वो आराम से करीब गया और चिड़िया को खुश आमदीद कहा। चिड़िया ने इब्तदा में डरते डरते जवाब दिया, लेकिन फिर दोनों में दोस्ती हो गई। वो एक साथ खेलने लगे। चिड़िया ने म्याऊं को उड़ना सिखाया और म्याऊं ने चिड़िया को छिपने के नए तरीके बताए। इस तरह उनकी दोस्ती मजबूत हो गई और वो हमेशा एक दूसरे के साथ रहने लगे।